So hello everyone, and once again a very good evening to all of you. Welcome back once again to the channel. So you must have seen the thumbnail before coming to the video. So I hope you all know that we are going to talk about the eligibility for the upcoming RBI Grade B examination 2024. ठीक है, तो आज हम बात करेंगे about a very important question of almost every one of you, that am I eligible for the upcoming RBI Grade B 2024 or not? And there are certain various common doubts among ऑलमोस्ट एवरी वन. बहुत सारे लोगों के बहुत सारे डाउट्स रहते हैं रिगार्डिंग द एलिजिबिलिटी. सो ऑल द डाउट्स शैल बी क्लियर्ड इन दिस पर्टिकुलर वीडियो. ऑलराइट, सो लेट्स बिगिन विद द स्टार्ट. एंड यू कैन सी हियर, इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों के आते हैं एवरी टाइम कि दैट एम आई एलिजिबल और नॉट, आई हैव दिस, आई हैव दैट. सो एवरी डाउट, एवरी क्वेरी, एवरी कंफ्यूजन विल बी क्लियर टिल द एंड, एट द एंड ऑफ द वीडियो. ठीक है जी, सब कुछ क्लियर हो जाएगा. बस 10-12 मिनट की बात है, ध्यान से सुनो. तो देखो, एलिजिबिलिटी दो तरीके की ही है आरबीआई ग्रेड बी एग्जामिनेशन में. वन इज एज, रिगार्डिंग एज, एंड अनदर इज रिगार्डिंग एजुकेशनल क्वालिफिकेशन. बट उसमें भी बहुत सारी कंफ्यूजन रहती है स्टूडेंट्स को. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम गोना टेल यू व्हाट इज द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एज पर द नोटिफिकेशन ऑफ आरबीआई ग्रेड बी, एंड देन उसमें जो जो डाउट्स होते हैं आई एम गोना क्लैरिफाई ऑल दोज डाउट्स एज वेल. सो सबसे पहले हम बात करेंगे एज लिमिट की. अगर हम एज लिमिट की बात करें, सो व्हाट इज द मिनिमम एज? 21 years, right? If you have completed 21 years, even if you are 20 years, 11 months, and let's say 28 days, you are not eligible, right? The same doubt was asked by a student last year, that sir, I am 20 years, 11 months old, am I eligible? No, you are not, my dear friend, right? And maximum age for UR candidate, unreserved candidate, and OBC candidate, and EWS candidate is 30 years, ठीक है? Unreserved EWS और OBC के लिए कितना है? 30 years है. OBC के लिए नहीं, unreserved and EWS के लिए, right? It is 30 years, ठीक है? For EWS they haven't given any relaxation. There is, however, there is an age relaxation for SC, ST and OBC. For SC and ST there is an age relaxation of 5 years, and for OBC there is an age relaxation of 3 years. Which means if you are an SC or ST, you can give this examination up to the age of 35 years. Well, if you are an OBC, then you can give this exam up to 33 years of age. ठीक है, आगे चलते हैं. There is an age relaxation in various different cases as well. So if I talk about this case, what is this case? This is something which is very interesting. And last year एक candidate इसमें निकल के आया था. In case of ex employees of banking institutions, in case of ex employees. Now ये ex employees कैसे बने हैं? Whose services has to be terminated for the reasons of economy, मतलब इकोनॉमी में कोई गड़बड़ हो गई जिसकी वजह से उनकी नौकरी चली गई, और because of bank going into liquidation and personnel retrenched from the government offices after at least 1 year's service. ठीक है, तो अगर इस कैटेगरी के आप में से कोई लोग, अगर कोई फिर भी निकल के आ जाता है, वैसे there are, you know, I believe नहीं दिखते, लेकिन लास्ट ईयर दो स्टूडेंट्स, दो कैंडिडेट्स मिले थे जो इस कैटेगरी से थे. तो सच पीपल विल गेट दी एज रिलैक्सेशन ऑफ 5 इयर्स. उनको कितना मिलेगा? 5 साल का एज रिलैक्सेशन इसमें मिलेगा, राइट? टॉकिंग अबाउट अनदर केसेस, इन केस ऑफ द एक्स सर्विसमैन, अगर आप एक्स सर्विसमैन हो जिसमें कमीशन ऑफिसर्स भी है, इमरजेंसी कमीशन ऑफिसर है, शॉर्ट सर्विस कमीशन ऑफिसर्स है, तो अगेन यू विल गेट 5 years of age relaxation for RBI Grade B examination. This is something which is very interesting and important. This is for person with disabilities, right? So if you are among the general or EWS, PW, BD candidate, then you will get the age relaxation of 10 years. यानी कि आप 40 साल की उम्र तक एक exam दे सकते हैं. You can give this exam up to 40 years of age. If you are from PWD but you are an SCST, right, then you will get the age relaxation of 15 years. 15 साल का आपको age relaxation मिलेगा. And if you are an OBC, PWD, PWBD candidate, then you will get 13 years of age relaxation, which means you can give this exam up to 43 years of age, right? So I think age limit में कोई confusion नहीं होनी चाहिए. यहाँ पे बहुत लोगों को confusion होती है, ठीक है? This age relaxation is for those who are working in scheduled commercial bank or who have worked in scheduled commercial bank, public sector insurance companies like LIC, NIA and others, and all India financial institutions which are Exim Bank, NABARD, NHB,
सिडबी एंड नैडफिड, तो इन लोगों को एज रिलैक्सेशन मिलता है। ठीक है, अब कितना मिलता है इन लोगों को एज रिलैक्सेशन? दे गेट एज रिलैक्सेशन ऑफ 3 years एंड 3 साल का जो इनको एज रिलैक्सेशन मिलता है उसमें जो उनका प्रोबेशन एक्सपीरियंस में प्रोबेशन पीरियड काउंट नहीं होगा, राइट? अगर मान लो कि इफ इन एनी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन देयर इज 2 years ऑफ प्रोबेशन पीरियड, देन द प्रोबेशन पीरियड विल नॉट बी काउंटेड। ठीक है, इफ यू हैव वर्कड फॉर 3 years इन आइदर ऑफ दीज ऑर्गेनाइजेशन देन यू विल गेट 3 years ऑफ एज रिलैक्सेशन, बट इन दैट 3 years ऑफ एक्सपीरियंस योर प्रोबेशन पीरियड विल नॉट बी काउंटेड। ठीक है, ये कंफ्यूजन बहुत लोगों को रहता है, प्रोबेशन पीरियड काउंट नहीं होता है, राइट? और इसमें से किसी भी आप ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हो, 3 साल तक काम कर लिया है, देन यू विल गेट द एज रिलैक्सेशन ऑफ 3 years। ठीक है, यहां पे बहुत लोगों को कंफ्यूजन होती है। अब अगेन यहां पे भी लास्ट ईयर एक लड़के ने पूछा था, मेरे को 2 साल 11 महीने का है, भाई लिखा हुआ है ना 3 years, तो इफ दे हैव क्लैरिफाइड इट ऑलरेडी देन 3 साल का होगा, तो दिस इज आई बिलीव अ वेरी सिली क्वेश्चन कि 2 साल 11 महीने नहीं हो सकता है। ठीक है, अच्छा एक चीज यहां पे मैं और बताना चाहूंगा कि एज लिमिट जो डिटरमाइन होती है वो क्या कौन सी डेट से होती है, राइट? जनरली आरबीआई ग्रेड बी का जो नोटिफिकेशन होता है, जनरली दे आस्क डेट द एज और यू नो ऑल द एलिजिबिलिटी एज ऑन 1st January ऑफ दिस ईयर, बट दिस टाइम इन द ईयर 2023 दे चेंज द कट ऑफ डेट टू 1st of May 2023। So whatever be the cutoff date, ठीक है, whatever be the cutoff date, that will be obviously clarified in the notification. Whatever be the cutoff date, as on that date, you should possess all the qualifications. ठीक है जी, चाहे वो age है, चाहे वो educational qualification है. All right. Now इसमें भी एक दिन का भी कोई वो नहीं है कि अगर 1st May है तो भाई मैं तो 2 May को हो गया था या 30th April को पैदा हो गया था, ऐसा कुछ नहीं होता। ठीक है, 1 May का मतलब 1st May। ओके, एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे आते हैं, यहां पे बहुत सारी कंफ्यूजन रहती है। ठीक है, मोस्ट ऑफ द कंफ्यूजन इज हेयर ओनली। तो पहले मैं बता देता हूं व्हाट आरबीआई हैज गिवन द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। सो यू नीड टू बी ग्रेजुएटेड इन एनी डिसिप्लिन, फर्स्ट ऑफ ऑल एनी डिसिप्लिन, नो कॉमर्स बैकग्राउंड रिक्वायर्ड। यू कैन बी अ बीएससी, यू कैन बी अ बीए, यू कैन बी अ बीकॉम ऑनर्स होल्डर, बीटेक, बीई, कुछ भी हो सकते हो आप। बस यू नीड टू हैव ग्रेजुएशन इन एनी डिसिप्लिन एंड दैट शुड बी +2, 12+3 होना चाहिए, मतलब 12th class plus 3 years at least आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, इसी फॉर्मेट में होना चाहिए। ऑलराइट, एंड यू नीड टू हैव मिनिमम 60% मार्क्स। मिनिमम कितने परसेंट मार्क्स होने चाहिए? 60% मार्क्स होने चाहिए। हाउएवर देयर इज अ रिलैक्सेशन फॉर SC/ST एंड पर्सन विद डिसेबिलिटी एप्लीकेंट्स, दे नीड 50% मार्क्स इन देयर ग्रेजुएशन टू बी एलिजिबल फॉर दिस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन। 50% उनको चाहिए होता है। रिमेंबर देयर इज नो सच रिलैक्सेशन फॉर ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं है, 60% मार्क्स आपको चाहिए होते हैं। नाउ यहां पे एक डाउट बहुत आता है लोगों का, चलो मैं उस पर आऊंगा। या तो 60% ग्रेजुएशन में, और अगर मान लो आपके पास किसी रीजन से 60% ग्रेजुएशन में नहीं है, तो इन पोस्ट ग्रेजुएशन अगेन इन एनी डिसिप्लिन यू नीड टू सिक्योर मिनिमम 55% मार्क्स। और इफ यू आर लेट्स से अमंग SC/ST और PWBD कैंडिडेट और एप्लीकेंट, देन यू जस्ट हैव टू पास, यू जस्ट हैव टू हैव द डिग्री ऑफ पोस्ट ग्रेजुएशन इन योर हैंड। ठीक है, देर इज नो मिनिमम परसेंटेज इन योर केस। ठीक है, अगेन सच रिलैक्सेशन हैज नॉट बीन प्रोवाइडेड टू OBC और EWS कैंडिडेट्स। ऑलराइट, सो ये हो गया। अब यहां पे एक कंफ्यूजन देखो, और लिखा हुआ है यहां पे और, तो आइदर दिस और दिस, विच मींस पोस्ट ग्रेजुएशन इज नॉट नेसेसरी फॉर आरबीआई ग्रेड बी एग्जामिनेशन, इट इज नॉट नेसेसरी एट ऑल, राइट? एक कंफ्यूजन और जो कि बहुत लोगों के दिमाग में चलती है यहां पे, आई डोंट हैव 60% इन क्लास 12th, तो एम आई एलिजिबल? भाई साहब कहीं लिखा ही नहीं है ना उन्होंने 12th क्लास के बारे में। 2-3 साल पहले 4 साल पहले हुआ करता था जब 12th क्लास के मार्क्स वो मांगते थे, बट दीज डेज दे आर नॉट आस्किंग इट, दे आर नॉट आस्किंग इट। सो 12th क्लास में तुम्हारे चाहे 33% मार्क्स भी आए हैं, डजंट मैटर, और चाहे तुम्हारे 100 में से 100 आए हैं, 100% मार्क्स आए हैं, इट ऑल्सो डजंट मैटर। ठीक है, यू आर एलिजिबल इफ यू हैव सिक्योर 60% मार्क्स इन ग्रेजुएशन और 55% मार्क्स इन पोस्ट ग्रेजुएशन, दैट्स इट, वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड। ठीक है,
बट इट इज नॉट वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड. अब देखो कुछ यूनिवर्सिटीज में और कुछ बैचेस ऐसे हैं जहां पे परसेंटेज नहीं होता. तो आरबीआई हैज प्रोवाइडेड अ टेबल फॉर कन्वर्जन. फॉर एग्जाम्पल इफ यू हैव 6.75 सीजीपीएस देन यू हैव 60% मार्क्स, राइट. इफ यू हैव 6.25 देन यू आर 55% मार्क्स, एंड इफ यू हैव 5.75 सीजीपीए देन यू हैव 50% मार्क्स. बट दिस टेबल, दिस कन्वर्जन टेबल शैल ओनली बी यूज इफ योर यूनिवर्सिटी हैज नॉट प्रोवाइडेड द कन्वर्जन फॉर्मूला. ठीक है, कुछ यूनिवर्सिटी होती है जो कन्वर्जन फॉर्मूला नहीं देती है. इन दैट केस दिस टेबल will be used, will be considered for conversion of your CGPA to the percentage. All right. Now, अब आ जाते हैं number of attempts पे. So, if you are from general or EWS category, so you can give this exam for 6 times. अच्छा, यहाँ पे भी एक doubt रहता है कि phase 1 दे दिया है, तो क्या attempt count होगा? Of course, होगा ना. If you have attempted the phase 1, then the one attempt is counted. All right. 6 times for phase 1 examination is इन्होंने लिख भी रखा है इसमें. एंड इस तरीके की रिस्ट्रिक्शन ऑफ कोर्स एससी एसटी ओबीसी और पीडब्ल्यूडी पे नहीं है. जब तक आपकी उम्र है तब तक आप पेपर देते रहो, नोबडी इज स्टॉपिंग यू. ऑलराइट, नाउ अब आ जाते हैं आप लोगों के सवालों के ऊपर जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है इस वीडियो का. सबसे पहला सवाल, आर सी ए सी एस एंड आईसीएमएस एलिजिबल, एंड इफ दे आर एलिजिबल डू दे ऑल्सो हैव टू सिक्योर द 60% मार्क्स? भाई सीए में 60% मार्क्स लाना इज वेरी वेरी डिफिकल्ट. आई होप जो सीए हो भाई होंगे, सीए लोग होंगे, उनको पता होगा ये बात. तो सीए सीएस और आईसीएमएस, आर यू एलिजिबल? यस यू आर एलिजिबल, नो वरीज, यू आर एलिजिबल. ठीक है, एंड 60% वाला क्राइटेरिया भी आपके केस में एप्लीकेबल नहीं होता. नंबर टू, पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा होल्डर एलिजिबल और नॉट? नो, इफ यू आर अ डिप्लोमा होल्डर इन पोस्ट ग्रेजुएशन यू आर नॉट एलिजिबल. यू नीड टू हैव अ पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री फॉर 2 years. Only then you can give this examination. बाकी graduation में 60% है तो of course दे ही सकते हो. Final year students eligible? No, you are not eligible. As on cut-off date, you have your results of final semester in your hands. Only then you are eligible. उसके अलावा अगर एक दिन बाद भी आपका result आ रहा है cut-off date के, then you are not eligible. ठीक है, so final year कह लो या final semester कह लो, you are not eligible, my dear friends. Alright, is distance as education eligible? Yes, if you have completed your graduation from distance or कुछ लोगों को open schooling पता होगा, open से करा है या correspondence से करा है, कैसे भी करा है, graduation करा है, अगर आपने recognized university से, you are eligible, no worries. Is experience required? No, not at all. कोई experience नहीं चाहिए आपको. ठीक है, आप fresher हो, आप graduate हो, just graduated, और 21 साल की उम्र में किसको experience होता है भाई? मिनिमम एलिजिबिलिटी क्या है? 21 years. किसके पास एक्सपीरियंस है? ऑलराइट, इज पोस्ट ग्रेजुएशन नेसेसरी? ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, इट इज नॉट. हाउ टू कन्वर्ट परसेंटेज टू सीजीपीए? आप अपनी यूनिवर्सिटी की जो मार्कशीट है उसके पीछे देखो, कन्वर्जन फॉर्मूला लिखा होगा, राइट, फाइनल ईयर मार्कशीट में. जस्ट टर्न अराउंड योर मार्कशीट ऑफ योर यूनिवर्सिटी, यू विल फाइंड द कन्वर्जन फॉर्मूला. बट इफ यू डोंट हैव द कन्वर्जन फॉर्मूला, आरबीआई हैज प्रोवाइडेड अ टेबल इन द नोटिफिकेशन, राइट, सो डोंट वरी. ओबीसी सर्टिफिकेट, क्या स्टेट सर्टिफिकेट चलेगा? ये बहुत सवाल आता है. नो, ओनली दोज ओबीसी सर्टिफिकेट्स आर वैलिड विच आर इश्यूड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, राइट. विच सब्जेक्ट्स टू कंसीडर वाइल कैलकुलेटिंग परसेंटेज? ऑल सब्जेक्ट्स विल बी कंसीडर्ड. अब कुछ लोग कहते हैं जी बेस्ट 4 ले लें या बेस्ट 5 ले लें, नहीं, ऑल सब्जेक्ट्स विल बी कंसीडर्ड टू कैलकुलेट द मिनिमम परसेंटेज. देन आई हैव लेस देन 60% इन क्लास 12th, एम आई एलिजिबल? ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया. And I have 59.9% in graduation, am I eligible? No, of course not. ये भी सवाल बहुत आता है, 59.9% है, मैं eligible हूँ? नहीं हूँ, you are not. If you are an unreserved candidate or EWS candidate and you have 59.9%, then you, I am sorry, you are not eligible. All right. Okay guys, so that's it which I wanted to discuss today in this particular video. आपका अगर कोई सवाल फिर भी रह गया हो तो प्लीज आस्क, फील फ्री टू आस्क इन द कमेंट सेक्शन रिगार्डिंग द एलिजिबिलिटी ऑफ आरबीआई ग्रेड बी 2024 एग्जामिनेशन, राइट. और लाइव क्लासेस चल रही है, इफ यू वांट टू एनरोल इन द कोर्स यू कैन कॉल ऑन 9999466 9999466225. ऑलराइट, टिल देन कीप स्टडिंग एंड कीप स्टडिंग हार्ड. गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस.